क्या आपको भी अचानक से हिचकी आती है? कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? असल में हमारी छाती में एक मसल होती है जिसे कहते हैं डायफ्रागम। जब ये मसल अचानक सिकुड़ जाती है तो हम अचानक सांस अंदर खींचते हैं। इसी दौरान हमारी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती है और वही आवाज निकलती है, हिचकी। हिचकी ज्यादातर तब आती है जब हम जल्दी जल्दी खाते हैं, ज्यादा मसालेदार खाना खाते हैं या ज्यादा हंसते हैं। मजेदार है ना ये फैक्ट? तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।